अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज जो मेरी वीडियो है होंडा सिटी 1.3 2006 मॉडल है। वो गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है और मिस फायरिंग हम लोगों ने बहुत ढूंढी है, हमें मिल नहीं रही। तो देखिए मिस फायरिंग किस जगह पे है। ये एक आज आपके लिए नई वीडियो है। नया एक्सपीरियंस आपको आएगा कि ये इशू भी हो सकता है मिस फायरिंग के साथ। और स्पार्क प्लग उसके आठों के आठों लाल सुर्ख हो रहे हैं और गाड़ी मिस फायरिंग भी कर रही है। फ्यूल एवरेज भी बहुत कम है, उसकी पिक तो है ही नहीं है, क्योंकि मिस फेरन जब कर रही है तो पिक कैसे होगी, होगी है भी ऑटोमेटिक। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अलग वीडियो मिलती रहे। तो देखिए वीडियो। ये है जी इंजन 1.3 होंडा सिटी 2006 मॉडल है, ऑटोमेटिक है। इसके 8 प्लग होते हैं। इसकी आठों की आठों इग्निशन कोयल, स्पार्क प्लग सब ओके हैं। मगर गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है और गाड़ी पिक पकड़ती नहीं है। अब हम इसका इनटेक खोल रहे हैं। जैसे ही खुलेगा मैं आपको दिखाऊंगा कि फॉल्ट किधर है। इनटेक खुल गया। अब हम इसका जो टैबलेट कवर है इसको खोलेंगे और बाहर निकालेंगे। इसके फ्यूल इंजेक्टर, इसकी इग्निशन कोयल हम लोगों ने सब चेक कर ली और दो दो सेट मंगवाए हैं इग्निशन कोयल के। हाँ, वो लगा कर चेक किए हैं, मगर गाड़ी मिस फायरिंग छोड़ने का नाम ही ले रही थी और फॉल्ट जहाँ पे था। फ्यूल इंजेक्टर बाहर निकाल लिए, चेक कर लिए, ये A1 है। जब ऐसा इश्यू आए, इग्निशन कोयल भी ठीक हो और इंजेक्टर भी ठीक हो, स्पार्क प्लग भी ठीक हो, तो आपने क्या चेक करना है? आपने इसके टैपट चेक करवाने हैं। आपने इसके टैपट चेक करवाने हैं और किस तरह चेक करवाने हैं, और उनकी टैपट गेज की जो जो उसकी मिलीमीटर है वो कितना होना चाहिए उसके ऊपर मुताबिक आपने इनको एडजस्ट करवाना है। ये आज मैं बताऊँगा इसकी वीडियो के अंदर आपको, क्योंकि हमें इस पर बहुत टाइम लगा। इसके अंदर इलेक्ट्रिक फॉल्ट नहीं था। इस गाड़ी का जो फॉल्ट था मिस फायरिंग का, वो था टैपट का। टैपट इसके लूज़ भी थे और इसके हार्ड भी थे, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा मिस फायरिंग कर रही थी। तो आपने इसको कहाँ रख के ये टैपट को एडजस्ट करवाना है, ये मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में। और गाड़ी मिस फायरिंग कर रही थी। स्पार्क प्लग जब बाहर हमने निकाले तो वो लाल सुर्ख थे और बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कोई फॉल्ट ही नहीं है। मगर गाड़ी की जब चलाते हैं 30 40 50 स्पीड पे, तो गाड़ी मिसिंग कर रही है और पिक ले ही नहीं रही है। और फ्यूल एवरेज बहुत ख़राब थी गाड़ी की। और जब टैपट चेक किए हैं तो इनकी बहुत बुरी हालत थी। तो फिर उनको सही तरीके से एडजस्ट करवाया है। देखिए आप इस वीडियो में कैसे आपने इनको एडजस्ट करना है, ताकि आपको एडजस्टिंग का पता हो कि कहाँ पे आपने इनको एडजस्ट करवाना है। कि इसके टैपट जो हैं वो एग्जॉस्ट साइड वाले कितनी होने चाहिए और इंग्लैंड साइड वाले कितने होने चाहिए, कितनी टैपट गेज का नंबर होना चाहिए इसका, उस नंबर पे आपने इसको एडजस्ट करवाना है टैपट को। अगर आप उस नंबर पे नहीं एडजस्ट करवाएंगे तो गाड़ी आपकी भारी हो जाएगी, गाड़ी आपका इंजन हीटअप करेगी, गाड़ी कई दफ़ा स्टार्टिंग भी छोड़ देगी। गलत आप टैपट एडजस्ट करवाएंगे तो गाड़ी की हीटअप होने का ख़तरा है, गाड़ी का घुट जाना, गाड़ी का एक्स्ट्रा फ्यूल लेना। सही टैपट अपनी जगह कैसे एडजस्ट होंगे इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आपको, ताकि पता होना चाहिए कि आपने जब टैपट एडजस्ट करवाने हैं तो कहाँ एडजस्ट करने चाहिए। ये बात मैकेनिक आज़ाद को पता होती है कि हमने कहाँ इनको एडजस्ट करना है। फिर भी अगर किसी की मालूमात में नहीं है तो इस वीडियो में उसके लिए फुल मालूमात है टैपट एडजस्ट करने की। और खा मखा टैपट ना खुलवाएं गाड़ी के, मगर 80,000 या 90,000 किलोमीटर के बाद लाजमी एडजस्ट करवाएं। जैसे ये होंडा सिटी है 2006 मॉडल है, 11 12 13 14 15 इनके जो हैं क्या कहते हैं टैपर एडजस्ट होते हैं। करोला के ऑटोमेटिक होते हैं, ठीक है जी। इसी तरह आपकी जो 60 सीसी सुजुकी है, इनके ऑटो होते हैं, ऑटो एडजस्ट होते हैं। इनके अंदर एडजस्ट करने पड़ते हैं, होंडा सिटी के अंदर एडजस्ट करने पड़ते हैं, होंडा सिविक के अंदर एडजस्ट करने पड़ते हैं। और ये जो है क्या कहते हैं बहुत सारी गाड़ियों के टैपट ऑटोमेटिकली होते हैं, मगर उनके अंदर भी इशू आ जाता है, फिर वो उनको भी एडजस्ट करना पड़ता है, मगर बहुत ही कम ऐसा फॉल्ट लाता है। मगर इनके जो टैपट हैं ये एडजस्टेबल है, इनको एडजस्ट करना पड़ता है। तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि आपने इनको कैसे एडजस्ट करना है।
कितने कितने फ़र्क सी? सर ये 4 नंबर टैपट के अंदर ये दोनों टैपट ढीले थे। इनकी गेज 8 पे होनी चाहिए, ये 10 से भी ऊपर थी। फिर वो फायरिंग ऑर्डर एक जैसा नहीं होता और गाड़ी मिसिंग करती है। ये सुना जी आपने उस्ताद जी ने क्या कहा है? तो फॉल्ट था टैपट के अंदर। इसके होते हैं 4 वाल एग्जास्ट के जो हेड में होते हैं, और 4 वाल होते हैं इसके इनटेक के अंदर, इसे जिसे हम कहते हैं इंगलेट। 4 वाल होते हैं एग्जास्ट के और 4 वाल होते हैं इंगलेट के। इसी तरह 4 टैपट होते हैं इसके इंगलेट के और 4 टैपट होते हैं इसके एग्जास्ट के। तो जो एग्जास्ट के टैपट हैं वो कितनी गेज के होने चाहिए और इंगलेट के जो टैपट हैं वो कितनी गेज की होने चाहिए, ये आप ज़रा सुने। इसके जो था 4 नंबर सिलेंडर के दोनों टैपट जो थे वो दोनों लूज़ थे, तो उनको एडजस्ट किया है। फिर इसका जो था 2 नंबर वाला टैपट वो लूज़ था, सॉरी 2 नंबर वाला इसके जो टैपट थे 2 नंबर सिलेंडर के वो टाइट थे बहुत, उनको लूज़ किया। जो 4 नंबर थे उनको टाइट किया, दोनों गेज के मुताबिक इनको एडजस्ट किया। एग्जास्ट के जो इसके हैं वो होने चाहिए 8 मिलीमीटर के और इनटेक के होने चाहिए इसके 6 मिलीमीटर के। गेज के मुताबिक, गेज के ऊपर लिखा होता है ये 6 मिलीमीटर गैप होना चाहिए इनटेक के अंदर, और एग्जास्ट के अंदर 8 मिलीमीटर का गैप होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा गैप हो जाएगा, इससे कम गैप हो जाएगा तो वाल अपना मुंह खोल देंगे और गाड़ी का जो कंप्रेशन है वो लीक होगा, जिसकी वजह से गाड़ी मिस फायरिंग करेगी, फिर एवरेज अच्छी नहीं होगी, पिक अच्छी नहीं होगी। तो इस तरह करके आप इसके टैपट एडजस्ट करवाएंगे। जब आपने टैपट इसके एडजस्ट करने हैं तो आपने टैपट कवर खोलना है। खोलने के बाद आपने इसकी मेन पुली का जो बोल्ट है उसको पाने के मदद से घुमाना है। घुमाएंगे तो पिस्टन टॉप पे आएगा। जब पिस्टन टॉप पे आएगा तो टैपट का पता चल जाएगा कि वो कितने लूज हैं और कितने टाइट हैं। तो एग्जास्ट के 8 होने चाहिए मिलीमीटर और इनटेक के होने चाहिए 6। इस तरह करके आप इनको एडजस्ट करेंगे। जब आप इस तरह एडजस्ट करेंगे तो गाड़ी बिल्कुल हो जाएगी स्मूथ और गाड़ी की फ्यूल एवरेज अच्छी हो जाएगी और गाड़ी की पिक अच्छी हो जाएगी और गाड़ी मिस फायरिंग भी नहीं करेगी। अभी ये उस्ताद जी ने जो इशारा किया है कि ये वाला जो टैपट है ये जाम है, तो ये बहुत ज़्यादा जाम है, बहुत ज़्यादा टाइट है, इसको वो लूज़ करेंगे। 2 नंबर वाले सिलेंडर का जो टैपट है ये टाइट है, इसको लूज़ करेंगे। जो 4 नंबर वाला टैपट है वो था लूज़, उसको टाइट करेंगे। इनको दोनों को एडजस्ट करने का तरीका ये है कि एग्जास्ट की साइड वाले जो हैं वो होने चाहिए 10 मिलीमीटर और इनलेट के होने चाहिए 8 मिलीमीटर के। ये हो गई थ्योरी जो कहती है किताब के मुताबिक। हमने इनको एडजस्ट किया है 6 मिलीमीटर इनटेक के टैपट एडजस्ट किए हैं और 8 मिलीमीटर हमने किए हैं एग्जास्ट के टैपट एडजस्ट किए हैं, क्योंकि बहुत लूज़ थे, उनको थोड़ा थोड़ा डाउन करना पड़ा। तो ये फॉल्ट है इसका टैपट का, जो की वजह से गाड़ी में से फायरिंग कर रही थी और इसीलिए गाड़ी पिक नहीं दे रही थी और फिर गाड़ी अच्छी नहीं थी। अब हम करते हैं फ्यूल इंजेक्टर इसकी फिक्स करते हैं, उनको फिट करते हैं और टैपट का हम लोगों ने लगा दिया है क्योंकि इसके टैपट हो गए हैं जस्ट। अब सारी फिटिंग कर लेंगे, फिटिंग के बाद गाड़ी करते हैं स्टार्ट। माशाल्लाह हम लोगों ने सारी इसकी फिटिंग कर दी है, इनटेक भी लगा दिया है। अब हम गाड़ी को कर लेंगे स्टार्ट। इसका जो फॉल्ट था वो फॉल्ट था टैपट के अंदर।
ये देखिए गाड़ी माशाल्लाह स्टार्ट है और बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी स्टारिंग नहीं है। टेपर डिस्क के लूज़ और हार्ड थे जिसकी वजह से ये इशू है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम्प करें, 2 शिविक करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।